इज हियर और नॉट, है ना। तो उसी तरह से धर्मेंद्र दादू हम जो देख रहे थे और उफ, मतलब नॉट जस्ट अ स्टोरी टेलिंग, जेंटल सटल एक्सपोजर से, बिकॉज एज अ सिनेमेटोग्राफर, क्योंकि आफ्टर ऑल सिनेमेटोग्राफी और सिनेमेटोग्राफी से ही तो उन्होंने शुरू किया। यस ओके हाँ ओके। शिल्पी बोस जी हमारे बीच में, कामिनी कौशल जी हैं जो शील It's a reunion of sorts, है ना? Yes. After how many years, how wonderful that we're all together as a family. Hi Varun, hi, good to see you. Exactly. Of course, all friends together. And speaking of friends, it's extremely important कि आप यहाँ हमारे साथ आज हैं, दादू। Sharing the
we have a very special gift for you. If you please stand, both of you, we have a book that is written by Ma. And Ma is the chairperson of Bimal Roy Memorial, honoring these two and Shilpi Bose. Thank you so much for coming. My father started Senior Society in 1969. We had a very big terrace. We used to get 16mm projectors and screens. I don't know from where he used to get the films. And he was a very big devotee of New Theatres films. He wanted to name Senior Society as Friends of New Theatres. But K. Abbas Saab, that time was the president of Federation of Film Society, he said, no, you keep it as a general name. And it got changed to Senior Society. Our first chairman was Mr. Nitin Bose, followed by Fanny Mazumdar Saab. And after that, Bimalda was Nitin Babu's assistant as a cameraman. Then it was followed by Nausad Saab. And now we have Mr. Vinod Parekh as our present chairman, who's been very helpful. And I'm grateful to Rinki Ji. We have been doing this relentlessly. Bharti Vidya Bhavan, Bimal Roy Foundation and Senior Society, and people are very happy with the film, quality of the films, everything, and I thank you all for being here. Thank you so much. Thank you so much. Would you please come forward, come. We got a chair there. Dharamji se request karenge, Dharmendu ji. Dharmendu Dadu, aapka bulawa aaya hai, just to the stage lekar. আমরা কিন্তু গল্প করছিলাম অ্যান্ড উই ওয়ার ইনফর্মিং এভরিবডি কি আপনার অ্যাসোসিয়েশন দাদুর সঙ্গে কী করে শুরু হলো, তো উই হ্যাড এ লিটল স্টোরি টু শেয়ার, আই হোপ ইউ হার্ড ইট না ধর্মেন্দু দাদু গো অ্যান্ড দিস বিউটিফুল পোস্টার হু এলস কুড গিভ দেয়ার উই গো দেবো আপনাকে আমার বইটাও দেবো ইট ইস ভেরি বিগ অনার দ্যাট ইউ আর স্টিল হিয়ার অ্যান্ড আই থিঙ্ক ইউ আর দ্য ওনলি পার্সন হু ইজ বিন উইথ মাই ফাদার ফর সো মেনি ইয়ার্স অ্যান্ড উড ইউ লাইক টু সে সামথিং প্লিজ অ্যাবাউট বাবা অর অ্যাবাউট সামথিং ये भी पता नहीं क्या बोलना चाहिए इसीलिए मैं एनी मेमोरीज ऑफ माई फादर ऑफ वर्किंग विथ हिम आई नो आई हैव डॉक्यूमेंटेड ऑल दैट यू सेड अबाउट बाबा अबाउट विमल रॉय प्रोडक्शन इन दिस बुक सो व्हिच इज ऑलरेडी देयर मैं अगर बोलने जाओ बीच में भूल जाता हूँ नो प्रॉब्लम इसीलिए विमल दा के पीछे जितने बड़े जीनियस वो थे कहीं बड़े उनके असिस्टेंट थे दे यूज टू एक्ट लाइक आई एम जीनियस एक पांच छह थे मेरा जब स्पीड टेस्ट हुआ परेशान था मैं कि करूं किससे पूछूं बिमल दा जैसे ट्रीटमेंट करते हैं खामोश तब इंसान एक फरिश्ता सीरियस इंसान गुजरते जा रहे थे प्रीव्यू थिएटर से मौन स्टूडियो में और मैं परेशान था सानेवर से जाट मेरा क्या होगा तो किसी की तरफ देखूं तो सब उनमें वो भी थे सॉरी तो एक मुकुलदत्त थे कि ये थे इन्होंने मेरी परेशानी देखी चेहरे पे कि यार स्क्रीन टेस्ट है इसका फिल्म फेयर टैलेंट कॉन्टेस्ट की तरफ से आया है दादा ने बंदनी में इसको लिया है तो मेरा हाथ ऐसे दबा के मुस्कुरा कर कहने लगे धर्मेंद्र दादा को काम पसंद है मैंने कहा सच बोल रहे हो कहता हाँ मैं दादा को बहुत बहुत देर से जानता हूँ
दादा के चेहरे के एक्सप्रेशन मैं ही पढ़ सकता हूँ और कोई नहीं। तो तब से देवूदा के साथ मेरा खास प्यार है। मैं आज भी पूछा था कि देवूदा आ रहे हैं कि नहीं। एक बात भूल गया, तुम जब पहले दिन आए थे मैं बोला अभी बोलता एक लड़का आया जो ही मैंने लगता है मुझे बाहर कुछ बोला वो मैं बाहर निकल के देखता हूँ है नहीं, निकल गया। गणपत करके थे, गणपत को बोले जाए उसको बोला चले जाते जल्दी, गणपत पूरा माउंट स्टूडियो घूम करके उसको नहीं मिला। फर्स्ट मीटिंग गणपत को तो ये बात तुमको पता भी नहीं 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 मुझे सब पता है, मुझे एहसास हो जाता है कौन मेरा है कौन मेरा नहीं है। मॉन स्टूडियो में ये सब लोग मेरे अपने थे और अब भी जब कभी उस जगह से गुजरता हूँ जहाँ कभी मोहन स्टूडियो करता था, मुझे तो मिलता ही नहीं मोहन स्टूडियो, वो पुरानी यादें फिर से ताजा हो जाती हैं। वहाँ वो स्टूडियो तो नहीं लेकिन उस मिट्टी की का एक एक जर्रा मुझे उस वक्त के एक एक लम्हे को याद दिला जाता है। विमलता एक बहुत बड़ी लंबी हिस्ट्री है, आप साहब जानते हैं। बिमल रॉय बिमलदा का नाम आते ही ये इंडस्ट्री के हमारी फिल्म इंडस्ट्री के बड़े बड़े दिग्गज सर झुका के कहते हैं वाह बिमलदा। तो बिमलदा से बड़ा कौन हो सकता है। और उन बिमलदा ने मुझे अपनी फिल्म के बंदनी के लिए सिलेक्ट किया, एक टैलेंट कॉन्टेस्ट हुआ 58 में, तब मुझे मौका लगा। अगर बिमलदा मुझे सिलेक्ट नहीं करते तो शायद मेरे ये अनहोने ख्वाब अधूरे रह जाते। दादा ने मुझे बड़े प्यार से, वो मुझे धर्मेंद्र कहते थे और ये सब टोकते थे नहीं दादा इनका नाम धर्मेंद्र है, रे तो क्या हुआ धर्मेंद्र ही तो बोल रहा हूँ। ओह माय गॉड डार्लिंग फादर। देखिए मैं एक देहाती हूं, मैं अपने जज्बात छुपा नहीं सकती। जिस दिन दादा गुजरे सबसे ज्यादा मैं रो रहा था, आज भी उनकी याद आती है तो मन भर आता है। वो तो नहीं आएंगे लेकिन उनको याद करके मैं अपने पुराने दिनों को, मेरी गोद में आ बैठते हैं वो, पुरानी यादें मुझे याद दिला देते हैं। उसी वजह से एक एक ये मेरी बहन है रिंकी और आज उनके 50वें पुण्यतिथि के दिन पे आप सबको बुलाया है और मैं आप सबके साथ उनके दुख सुख उनकी उपलब्धियों को शेयर कर रहा हूँ। और मैं चाहूँगा कि बिमलदा जैसे लोग पैदा हों, इतने फरिश्ता सीरत फरिश्ता सूरत बहुत ही खामोश तबा, ऐसे इंसान आज के नहीं है। आज ड्रामा बहुत हो गया है, आज बनावटीपन बहुत आ गया है। मैं बनावटी नहीं हो सकता इसलिए ना मेरे बेटे हो सकते ना मैं हो सकता हूँ, लेकिन हम फिर भी उन जज्बात की बिना पे चल रहे हैं। वो गांव के जज्बात चलते हैं, जज्बात ही जीते हैं। मैं जज्बाती हूँ इसलिए शायद 55 साल से मैं चलता आ रहा हूँ और चलता रहूँगा, क्योंकि जज्बात मेरी नेचर है, मेरी खसलत है, इनसे मैं निकल नहीं सकता। आप समझते हैं जज्बात क्या होते हैं। देवूदा के साथ आज बैठे ऐसे लग रहा है कि मैं मोहन स्टूडियो में हूँ। मेरा जब स्क्रीन टेस्ट हुआ बोर तो नहीं हो रहे आप लोग, मैं बाद में बोलूंगा। नहीं, मैं आपको एक बहुत खास बात बताना चाह रही हूँ, खास तौर पे क्योंकि आप दोनों एक साथ हो एंड यू आर रिमेंबरिंग द फैक्ट दैट मोहन स्टूडियोज इज नॉट देयर एनीमोर, द हाउस इन व्हिच दादू लिव ऑन माउंट मैरी इज नॉट देयर एनीमोर, बट लास्ट नाइट 12:00 वी हैव गॉट द अनाउंसमेंट बिमल रॉय चौक इज गोइंग टू बी देयर, इट हैज बीन अनाउंस्ड, माय मदर हैज बीन वर्किंग फॉर इट। मैं एक चीज कहूंगा, ये जो मेरी ग्रैंड डॉटर कह रही हैं,
ये सब मसनूई बातें हैं, किसके नाम पे सड़क रख दी जाती है, किसी के नाम पे पुल रख दिया जाता है, लेकिन वो याद तो रहेगा। याद रहेगा किसको? क्योंकि वो घर नहीं है। नहीं, वो घर नहीं है बेटे, वो कुछ नहीं है, नहीं रहता। दिस इज ऑल, ये आने जाने वाली चीजें हैं। याद वही रहता है मेरे ख्याल से जिसका हवा जिक्र करती है, जिसका जमाना जिक्र करता है, वही बातें याद रहती है। ये सड़कों पे धूल पत्थर, अभी साहब लुधवानी साहब के नाम पे एक सड़क बनी थी, उसका पत्थर भी टूट गया। कौन याद करता है? व्हाट वी आर टुडे, व्हाट वी आर टुडे, वी विल बी रिमेम्बर्ड। लेट्स मेक द टुडे द मोस्ट ब्यूटीफुल। मैं कोई बहुत बड़ा वो ज्ञानी ध्यानी नहीं हूँ, ना कोई फिलोसफर हूँ, मैं सीधा साधा एक जाट हूँ, यहाँ की बात करता हूँ, यहाँ की बात मुझे आती नहीं। आज मैं यहाँ आया हूँ ये बेटी के कहने से, मुझे नहीं मालूम मेरी ये ग्रैंड डॉटर भी आई हुई है, और आज मैं इतना खुश हूँ कि मैं बता नहीं सकता। मैं अभी बैठा था तो तरुण बोस की बातें चली, हम लोग कभी कभी ठहरा पीने चले जाते थे जरूर। मैं बहुत सीधा सिंपल आदमी हूँ, पास्कल के अड्डे पे उनसे मुलाकात होती थी तो कभी वो पेमेंट कर देते थे, कभी मैं। जब मुझे बंदने के लिए साइन किया गया तो ये सब लोग, जैसे इन्होंने मेरे हाथ पकड़े गए, हाँ दादा, मैं तो वहां पहुंचा, क्या नाम उनके अटेंडेंट छोटे, क्या नाम था, गणपत, हाँ हाँ गणपत, वो एक छोटे से कल गणपत थे, वो आया कि आपको दादा बुला रहे हैं। मैंने कहा दादा बुला रहे हैं, तो अंदर से ये था कि धक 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 धक, ये उनको पसंद आया कि नहीं मेरा स्क्रीन टेस्ट। तो मैंने कहा अच्छा, आ रहा हूँ। अंदर में गया, उन्होंने टिफिन खोला, बोली ने ये माच भेजी है तुम्हारे लिए। तो कुछ लगा यार, ये भाभी ने मछली भेजी है तो कुछ बात बन रही है। मछली प्लेट में रखी गई, मैं खुशी से मछली भी नहीं खा रहा था। और फिर आहिस्ता आहिस्ता बहुत खामोश तवा थे दादा, कहने लगे धर्मेंद्र तुम बांधने में काम कर रहे हो। और फिर खुशी से वो नीचे निकाली थी। उसके बाद मुझे चेक दिया गया बैंक ऑफ इंडिया का, अंधेरी बैंक ऑफ इंडिया में। वो चेक में लेके बस में से भागा कि कुछ पैसे मिलेंगे आज, पता नहीं छोटा सा चेक था, तो वो क्रॉस चेक था। वो बैंक वाले कहने लगे कि कौन से अकाउंट में आपका ये चेक डाला जाए। साहब कौन से अकाउंट, मेरा तो कोई अकाउंट नहीं। तो कहते फिर ये तो, फिर मैं क्या करूं, बोले बेरर चेक लाओ। फिर भागा बस में, फिर बेरर चेक लाया, फिर पैसे मिले। इस तरह से जिंदगी शुरू की है। और ये मेहनत मशक्कत जो मैं कर रहा हूँ, आज भी कर रहा हूँ, हमेशा करता रहूँगा, ये भी मेरी शक्ति है। और आप लोगों का प्यार मेरी शक्ति है, जो पिछले 55 साल से मुझे बदस्तूर मिल रहा है, वरना आज तक मैं यहाँ खड़ा नहीं होता। आज ये आप सबकी बदौलत है। मैं आपका एहसान मंद हूँ या आपका क्या हूँ मुझे नहीं मालूम, आपका ये प्यार मैं पाता रहूँगा और इसी तरह चलता रहूँगा। और दादा को मैं कभी भूल नहीं सकूँगा, अगर दादा नहीं हो तो मैंने पहले भी कहा है, तो शायद मेरे ये अनहोने ख्वाब अधूरे ही रह जाते। इससे ज़्यादा और कुछ नहीं कहूँगा, बहुत बोर किया मैंने आपको। ख्वाबों की परियां कहाँ हैं जी, जल्दी आ रही हैं। ख्वाबों की परी आ रही है, हेलेन जी को हम बुलाना चाहेंगे। हेलेन जी और साथ में सरोज खान आई हैं। ये मेरी भाभी जी का अवार्ड देंगी। सरोज जी
सरोज जी, और मैं बुलाना चाहूंगी वाइस प्रेसिडेंट एसबीआई मिस भट्टाचार्य जी से, वो आए, उनको रिक्वेस्ट करूंगी कि वो आए। I love you, Saroj. I love you. I love you the most. You're my inspiration. We all inspire each other. Thank you so much. It's been wonderful. I request Maithili ji. All you wonderful people. And I don't have to say much. Dharminda ji has said everything. So thank you once again, Rinki ji. Thank you. Helen ji ke liye ek baat kehna chahunga. जब मैं फिल्मों में नहीं आया था तो इनके बगैर, इनके डांस के बगैर फिल्म अधूरी होती थी। अगर हेलन नहीं है तो फिल्म का मतलब नहीं है। तो मेरा एक दोस्त था सानेवाल में, कहने लगा धर्म जब जाओ हेलन जी को एक जप्फी डाल देना, मैं उन लोग के पट्टे जूते खिलवाएगा। तो मैंने उसे जिक्र किया तो मुझे मुस्कुरा दी, मेरे को उस मुस्कुराहट में एक जफ़ी मिल गई। एंड आई एम रियली, आई कैन से द होल इंडस्ट्री इज प्राउड ऑफ हेलन, देयर कैन नेवर बी अनदर हेलन। Vice President SBI. Yes, we were hearing the story about Bank of India. We have a representative from State Bank of India, without whom this evening would not be possible. The whole retrospective would not be possible. Grace and joy divine, enthralling us. Viva par excellence. Now there is a voice par excellence who we adore. He is known as the voice of India. Any guesses? Amin Sayani. Amin Sayani. Absolutely.